से मिल रहे हैं वो मामा जिंदाबाद है खुद। तो ये मामा है अरमान मामा और ये है मेन हमारे भांजे जी आतिफ खान जी। और मामा का दिल इतना बड़ा है कि गाड़ी इतनी बड़ी ली के उन्होंने कहा बड़ी गाड़ी भेजो बस हमारे स्पेशल से, और चाबी में ना स्पेशल छल्ला डलेगा मामा जिंदाबाद का इसके अंदर, और बस वही प्यार होता है। तो गाड़ी हमें भिजवानी है ढेर सारे प्यार के साथ यहाँ से ब्यावर बलाड। और ये है स्पेशल सा अरबाज खान जी के घर पर, और ये जा रहे हैं। बच्चे का नाम आसिफ खान है, मामा का नाम अरमान जी बलाड है, और बस ब्लैक कलर में भिजवानी है तोहफों के साथ में। आप भी चाहें तो हमसे जुड़ सकते हैं, कैश ऑन डिलीवरी वीडियो कॉल करें, बुक कराएं, घर भेज देंगे, पैसे भी घर ले लेंगे। बाय बाय।